अलविदा सुरों की मलिका। अपनी अनूठी आवाज से हर दिल में अपनी जगह बनाने वाली मशहूर सिंगर आशा भोसले को आज राजकीय सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी जाएगी। मुंबई के शिवाजी पार्क में शाम 4 बजे अंतिम संस्कार किया जाएगा। उसके पहले उनके फैंस, उनके चाहने वाले 11 बजे उनके घर पर अंतिम दर्शन कर पाएंगे। अंतिम दर्शन के लिए उनका पार्थिव शरीर उनके लोअर परेल वाले घर पर रखा गया है। और आपको बता दें कि कल आशा भोसले का निधन ब्रीच कैंडी अस्पताल में मल्टी ऑर्गन फेलियर की वजह से हुआ था। और तमाम तस्वीरें जो सामने आई, जिस तरीके से पूरे देश में शोक की एक लहर दौड़ गई। हर किसी ने दुख प्रकट किया, हर किसी ने बताया कि किस तरीके से ये एक ऐसी कमी है जिसे अब कभी पूरा नहीं किया जा सकेगा। एक ऐसी कमी जिसकी कमी आने वाले सालों तक गूंजती रहेगी। बॉलीवुड संगीत की दुनिया में कई आवाज़ें आईं और कई चली गईं, लेकिन एक आवाज़ ऐसी थी जो हर किरदार में ढल गई। हर मूड को वो आवाज़ जैसे जी गई और हर अंदाज में वो आवाज़ अमर हो गई। आवाज़ थी आशा भोसले की। कैबरे से लेकर गज़ल तक, रोमांस से लेकर रॉक तक और भक्ति से लेकर पॉप तक, आशा भोसले सिर्फ एक संगीतकार, एक सिंगर नहीं थी, वो एक वर्सटाइल क्वीन थी। भारतीय सिनेमा और संगीत की दुनिया की अनमोल धरोहर थी आशा भोसले। उनकी आवाज में रोमांस था, उन्माद था, उदासी थी, चुलबुलापन था और आत्मिकता भी थी। कैबरे से लेकर गजलों की गहरी उदासी तक, शास्त्रीय से लेकर पॉप और फ्यूजन तक, आशा भोसले हर मूड की सच्ची आवाज थी। 50 और 60 का दशक जब लता मंगेशकर नायिका की आवाज बन चुकी थी, तब आशा को मिले वो गाने जिन्हें कोई और छूने से डरता था। संगीतकार ओपी नैयर ने आशा की आवाज में छिपे उस नटखटपन और मधोशी को पहचाना। 1960 और 70 के दशक में जब बॉलीवुड में कैबरे गानों का दौर आया, तो एक ही नाम सबसे आगे था और वो नाम था आशा भोसले का। साल 1971 की फिल्म कारवां का वो गाना भला कौन भूल सकता है, जिसमें पंचम दा और आशा भोसले ने मिलकर संगीत और सिंगिंग का ऐसा जादू रचा कि आज 55 साल बाद भी लोगों के जहन से उतर नहीं रहा है। अगर ओपी नैयर ने आशा को पहचान दी, तो आर.डी. बर्मन यानी पंचम दा ने उन्हें विस्तार दिया। रॉक हो या जैज हो, पॉप हो या फिर हिप हॉप, आशा ने पंचम के हर मुश्किल धुन को अपनी सांसों में उतार लिया। साल 1971 में सिनेमा के पर्दे पर एक ऐसी धुन गूंजी जिसने न केवल संगीत के कायदे बदले, बल्कि सेंसर बोर्ड की रातों की नींद भी उड़ा दी। जब पंचम दा ने दम मारो दम की धुन तैयार की, तो उन्हें एक ऐसी आवाज चाहिए थी जिसमें कशिश भी हो और नशा भी। उस दौर की परफेक्ट गायकी के बीच आशा भोसले ने अपनी आवाज से वो जादू डाला जो पहले कभी नहीं सुना गया था। 80 के दशक की शुरुआत में एक चमत्कार हुआ। संगीतकार खयाम ने आशा भोसले को उमराव जान के नीचे चुना। लोगों को लगा कि कैबरे गाने वाली आवाज गजल की नजाकत कैसे पकड़ेगी, लेकिन जब आशा की आवाज पर्दे पर गूंजी तो सुनने वाले दंग रह गए। आशा भोसले ने अपनी स्केल को 2 सुर नीचे उतारकर जो गहराई पैदा की, उसने उन्हें नेशनल अवार्ड दिला दिया। कैबरे क्वीन अब गजल की मल्लिका बन चुकी थी। रोमांटिक गानों में भी आशा भोसले का कोई मुकाबला नहीं था। उनकी आवाज में एक अलग ही मिठास थी जो सीधे दिल तक पहुंचती थी। चाहे हल्का फुल्का प्यार हो या गहरा इमोशन, उन्होंने हर तरह के रोमांस को अपने सुरों में ढाल दिया। आशा भोसले की सबसे बड़ी खासियत ये थी कि वो वक्त के साथ बदलना जानती थी। जब 90 के दशक में ए.आर. रहमान आए, तो उन्होंने 60 साल की आशा से रंगीला रे गवाया। उनकी आवाज में वही 16 साल वाली ताजगी थी। चाहे लकी अली के साथ एल्बम हो या ब्रेटली के साथ गाना, आशा जी ने कभी पुरानी पीढ़ी का ठप्पा खुद पर नहीं लगने दिया। आशा भोसले सिर्फ एक नाम नहीं, संगीत की एक मुकम्मल यूनिवर्सिटी थी। उन्होंने सिखाया कि उम्र सिर्फ एक नंबर है, इसलिए वो 90 साल की उम्र में भी स्टेज परफॉर्मेंस करने से नहीं हिचकती थी। टीम न्यूज़ नेशन। भारतीय संगीत के आकाश में जब भी सुरों के 2 सितारों की बात होगी, तो नाम आएगा मंगेशकर बहनों का। लता मंगेशकर और आशा भोसले, ये सिर्फ 2 नाम नहीं हैं, बल्कि एक युग है। एक ने मर्यादा और ठहराव से दुनिया को जीता, तो दूसरी ने अपनी चंचलता और लचीलेपन से संगीत की परिभाषा बदल दी।
आज हम आपको सुनाएंगे उन दो बहनों की कहानी जिन्होंने एक साथ अपने सफर को शुरू किया, संघर्ष की आग में तपा और आखिर शिखर को छुआ और फिर उम्र के एक ही पड़ाव पर दुनिया को अलविदा भी कह दिया। ये वो आवाजें हैं जिन्होंने दशकों तक हिंदुस्तान के हर जज्बात को सुर दी। लता दीदी और आशा ताई, संगीत की दो ऐसी नदियां जिनका उद्गम एक ही घर से हुआ, लेकिन जिन्होंने अपनी राहें खुद बनाई। लता मंगेशकर जिन्होंने सादगी और शुद्धता को अपना गहना बनाया, और आशा भोसले जिन्होंने अपनी आवाज में चंचलता और लचीलापन का ऐसा रंग भरा कि दुनिया देखती रह गई। दोनों ने हिंदी सिनेमा को ऐसे ऐसे गीत दिए जो सिर्फ गाने नहीं बल्कि हर दौर की पहचान बन गए। कभी मोहब्बत की मिठास, कभी जुदाई का दर्द, कभी इश्क की शरारत तो कभी भक्ति की गहराई। लता मंगेशकर की सादगी भरी रूहानी आवाज तो आशा भोसले की चंचल और शोक आवाज, दोनों अलग लेकिन दोनों ही बेमिसाल। लता मंगेशकर बड़ी बहन थी और आशा भोसले छोटी। दोनों के बीच उम्र का कोई ज्यादा फासला नहीं था। महज 4 साल बड़ी थी लता मंगेशकर। संगीत की दुनिया में आशा भोसले के लिए बड़ी बहन एक गुरु की तरह थी। लता दीदी को आशा ताई अपना आइडल मानती थी, जबकि लता दीदी आशा की गायन शैली और उनकी प्रतिभा की खुलकर सराहना करती थी। साल 1942 में पिता पंडित दीनानाथ मंगेशकर का निधन हो गया था। महज 13 साल की उम्र में लता के कंधों पर पूरे परिवार की जिम्मेदारी आ गई थी। उस समय घर में नन्ही आशा और बाकी भाई बहन थे। परिवार आर्थिक तंगी में फंस गया। लता मंगेशकर ने स्कूल छोड़कर काम शुरू कर दिया। घर चलाने के लिए लता मंगेशकर ने एक्टिंग की दुनिया में कदम रखना चाहा, लेकिन उनकी मंजिल तो सुर थे। बड़ी बहन को देख आशा ने भी सुरों की उंगली थाम ली। जब आशा भोसले 10 साल की थी तो उन्होंने मराठी फिल्मों के लिए पहला गाना गाया, लेकिन साल 1949 में फिल्म रात की रानी के जरिए हिंदी फिल्म संगीत में कदम रखा। इसके बाद सिलसिला चल निकला। शुरुआत में आशा को अक्सर लता की परछाई माना जाता था। संगीतकारों ने उन्हें लता जैसी आवाज में गाने को कहा, लेकिन आशा ने अपनी एक अलग पहचान, अपनी एक अलग स्टाइल विकसित की। अक्सर बॉलीवुड और मीडिया में चर्चा होती थी कि क्या दोनों बहनों के बीच कोई मुकाबला है, क्या कंपटीशन की आग उनके रिश्तों को झुलसा रही है, लेकिन सच इसके उलट था। आशा भोसले तो लता मंगेशकर को अपना गुरु मानती थी। एक दिलचस्प किस्सा 60 के दशक का है। देवानंद ने अपने प्रोडक्शन हाउस नवकेतन फिल्म्स के बैनर तले एक फिल्म बनाई जिसका नाम था हम दोनों। फिल्म का म्यूजिक जयदेव ने कंपोज किया था। फिल्म में कुल 5 गाने थे। इसमें से 2 भजन थे जिन्हें लता मंगेशकर ने गाया था। उन्होंने भजन गाने की शर्त पर ही फिल्म में काम किया। फिल्म का एक गाना लता मंगेशकर को पसंद नहीं आया और उन्होंने उस गाने को गाने से इनकार कर दिया। बाद में जब आशा ने इसे अपनी मस्खरी आवाज में पिरोया तो ये इतिहास बन गया। लता मंगेशकर हमेशा कहती थीं कि आशा भोसले के पास वो रेंज है जो उन्हें किसी भी मुश्किल गाने को आसानी से गाने की ताकत देती है। जिंदगी के सफर में दोनों ने सफलता के झंडे गाड़े, लेकिन नियति का खेल देखिए। उम्र के आखिरी पड़ाव पर आकर दोनों बहनों ने जिस तरह जिंदगी को अलविदा कहा, उसमें भी एक अजीब संयोग नजर आता है। 92 साल की उम्र में लता मंगेशकर ने भी दुनिया को अलविदा कहा था और अब 92 साल की उम्र में आशा भोसले भी दुनिया छोड़कर चली गई। अस्पताल भी वही, उम्र भी वही। न्यूज़ नेशन। तो आशा ताई सुरों की दुनिया का एक ऐसा चमकता सितारा है जिनकी चमक हमेशा बरकरार रहेगी। अब से डीडी फ्री डिश की चैनल नंबर 57 पर देखिए न्यूज़ नेशन।